सेटअप थोड़ा अनकम्फर्टेबल सा फील हो रहा है, थोड़ा लूज लग रहा है, फिट नहीं है ज़्यादा। इसको ढंग से फिट कर ऐसे बात करना पड़ेगा, फिर जाएगा समझे समझे ज़्यादा शेड हो रहा है रोड पे, सारे स्टेबल है। Nice. पता नहीं क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, पता लगता है, पता चलेगा क्या तो कैसा आया कैसा नहीं आया। सभी का मतलब कर सकते हैं, हम भी करके देखते हैं थोड़ा किस होता। अच्छा है हेलमेट छोड़ने बंद करने में और खड़ा हो जाएगा। सांस लेना गर्मी में तो चलाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो बंद करके चलाना पड़ेगा, फिर तो बहुत मुश्किल है। तो बहुत चेक हो रहा है, कैसे खर्चा करो जगह